Welcome to ImagineX AI, your creative world of amazing stories and ideas. एक वक्त की बात है जब सारी जमीन प्यासी थी। रेगिस्तान में ना साया था ना सब्जा, बस तपता हुआ सूरज और खामोश रेत। उन्हीं रेत के टीलों पर एक देव हेकल तोता उड़ता आ रहा था, अपने पंजे में एक छोटा सा मिट्टी का बर्तन लिए। वो तोता, जिसका नाम पीको था, दिल का बहुत नर्मीला था। वो जमीन को देखकर उदास हो गया। उसने सोचा, काश मैं कुछ कर पाता जो इस सुनसान धरती को फिर से जिंदा कर दे। फिर अचानक पीको को रेत में कुछ चमकता हुआ दिखाई दिया। वो एक नन्हा सा बीज था जो कौसे क़ज़ा की तरह रंग बरंगी रोशनियों में जगमगा रहा था। पीको को हैरत से कहा, ये तो जादुई बीज लगता है। पीको ने नरमी से अपने बड़े पंजे से जमीन खोदी। उसने बीज को प्यार से दफन किया और मिट्टी के बर्तन से पानी डाला। रेगिस्तान की फिजा बदलने लगी, जैसे हवा में जिंदगी की खुशबू बिखर गई हो। अचानक जमीन से एक नन्हा सा दरख्त उगाया, मगर इस पर पत्ते नहीं थे, बल्कि आइसक्रीम के रंगीन कोन लगे हुए थे। चॉकलेट, वनीला, स्ट्रॉबेरी और आम के जायके। पीको खुशी से चहक उठा, वाह, ये तो मीठा मोज़ा है। पीको ने दरख्त के नीचे साया फैलाया और देखते ही देखते रेत के मैदान में ऊंट, खरगोश और परिंदे जमा हो गए। सब ने आइसक्रीम खाई और खुशी से हंसने लगे। पीको की आंखों में चमक थी। उसने सबके चेहरों पर मुस्कुराहट देख ली थी। सूरज ढलने लगा, आसमान नारंगी और जामनी रंगों में रंग गया। पीको, वो देव हेकल तोता, अपने आइसक्रीम के दरख्त के पास बैठा मुस्कुरा रहा था। उसने आसमान की तरफ देखा और धीरे से कहा, जब दिल नरमे से भरा हो तो खुश्क जमीन भी गुलजार बन जाती है। Thank you for watching my YouTube channel, and don't forget to like, share, and subscribe to ImagineX AI.